Good afternoon, all of you. Socio-economic development, we have decided to take demographic aspects the first, followed on by settlement. So demography we did in the last class, and now we are proceeding further to take the content of town and rural planning. So this image table that is there in front of you, just focus on it and understand, because once you interpret the fundamentals of what is urban in India, it becomes easier for you to understand town problem. And once you understand town problems, it becomes easier for you to talk about town planning, because we definitely can expect a question coming from town planning perspective also. And we don't have any major updation on it. It is more or less been implied since 2015, but still question possibility is there. Now, the table in front of us in the first look doesn't give us much clarity or understanding. So we need to interpret out urban. Urban in India comes from census definition. We all are aware of the fact that 2021 census have been long delayed, and it is 2011 census data that we have. Basically, this table owes its significance to the fact that this definition of urban place is marking its value since 1971 census. So please try and understand, and anything that you want to copy down, because such absolute number based questions you are not going to encounter for sure, but if these numbers will give us something more to understand. So since the census 1971, since census 1971 till date, so till date is 2011 census, urban areas in India have been recognized as per census definition. ठीक है, it incorporate category, इसको A डाल देते हैं. There are four types of urban units that are identified in census. ठीक, A, there are four types of urban units. I'm counting it as four. Written here is three, because towns are subcategorized into two. To understand what is statutory town and what is census town, you need to take the understanding of two more parameters, right? So for that, what I do is I go to my board, I try to create out quick table. I want all of you to copy it down with me, and then I'll come back to this table. I say that since the beginning of 1971, so 71 census we are taking into account. 71, 81, 91, 2001, 2011, we have followed that. So when I talk about census definition of urban. Urban basically in our country have always been utilized with the term town. So we use the term town. So census definition ke categories jo aapke hain, A, that table which I'll be again opening. There are types of urban units. And how many types of urban units are there? Number one, that was in our table also. We'll come back to it again. Theek hai, isko shrink kar dete hain. A ye hua. अब इसी के साथ यहां क्रिएट कर रहे हैं बी. अब बहुत ध्यान से नोटिस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे इंटर रिलेशन. बी इज क्राइटेरिया, थ्री फोल्ड क्राइटेरिया. फॉर अ प्लेस टू बी डेजिग्नेटेड एज अर्बन, इट इज रिक्वायर्ड टू सैटिस्फाई थ्री फोल्ड क्राइटेरिया. विच आर दीज थ्री फोल्ड क्राइटेरिया? क्राइटेरिया नंबर वन, If I purposefully don't want to use numbers because we already have got very much category here. So let me just write, it's demographic. So demographic criteria, pehla criteria hai. Dusra criteria, economic criteria hai. Aur teesra criteria, administrative criteria hai. So for a place to be designated as urban in our country since 1971, humne teen fold criteria devise kiye. ये तीनों फोल्ड क्राइटेरिया अगर आप सेटिस्फाई करते हो तो आप अर्बन हो जाते हो. 71 से चल रहा है ये याद रखना बहुत जरूरी है. 1971 सेंसस से ये डेफिनेशन एप्लीकेबल है. ठीक है, डेमोग्राफिक क्राइटेरिया के दो पैरामीटर हैं. हम बोलते हुए लिख रहे हैं और आप सबको एडवाइस करेंगे कि आप साथ साथ लिखते जाइए, फिर हम थोड़ी देर में आपको इसको समझा देते हैं. टोटल पॉपुलेशन शुड बी 5000 एंड प्लस, और डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन जो है वो मोर देन 400 persons पर स्क्वायर किलोमीटर होना चाहिए, किलोमीटर स्क्वायर. इकोनॉमिक क्राइटेरिया कहता है मोर देन 70% ऑफ वर्किंग मेल पॉपुलेशन. आपको पता है कि हमारे कंट्री में आज भी जेंडर बेस्ड डिविजन ऑफ फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज है.
जब भी हम बात करते हैं आज भी इंडिया में, तो हम रिमाइंड जरूर करते हैं दैट इंडिया इज नॉट दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता. यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट व्हेन वी टॉक अबाउट इंडिया, 69% लिव्स इन रूरल एरिया. एंड व्हेन आई टेक रेफरेंस ऑफ पॉपुलेशन इन अर्बन एरियाज, वी आर टेकिंग दैट सोसाइटल जेंडर बेस्ड डिवाइड, वेर इट वी से 70% प्लस ऑफ वर्किंग मेल पॉपुलेशन टू बी एंगेज इन, I'm just writing engage, non-agricultural, because we all can understand that urban areas is non-agrarian. Achha, administrative criteria kya hai? That there should be a cantonment or municipal, notified cantonment ho ya municipal ko. Matlab for a place to be designated as urban, it should be satisfying these threefold criteria. What happened since 1971 census? आप खुद से जो नोटिस करेंगे, एंड आई वॉन्ट टू राइट इट हेयर, दीज टू पैरामीटर्स, इकोनॉमिक एंड डेमोग्राफिक, आर स्पॉन्टेनियस, दे आर स्पॉन्टेनियस इन नेचर. मतलब आप इंडिया जैसे कंट्री में 5000 पॉपुलेशन को ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है अटेन करना. वी हैव विलेजेस इन आर कंट्री दैट हैज गॉट पॉपुलेशन मोर देन लाख. एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्रोसेस में यू चेंज फ्रॉम एग्रीकल्चर डोमिनेंट टू नॉन एग्रीकल्चर डोमिनेंट. So they are part and parcel of the progress. So they are spontaneous in nature. और जो administrative है इसको induce करना पड़ता है, ये spontaneous नहीं है, इसको induce करना पड़ेगा. और इस induction को हम reclassification बोलते हैं in census definition. आपने अगर ये सारे expressions लिख लिए तो जरा हमें go ahead देंगे, हम थोड़ा आपको समझाने की कोशिश करते हैं, ध्यान से समझना. अब एकदम रुक जाओगे सब लोग और ध्यान से सुनना, क्योंकि डेमोग्राफिक पैरामीटर और इकोनॉमिक पैरामीटर इज स्पॉन्टेनियस इन नेचर. तो अर्बन प्लेसेस माने सेटलमेंट्स इन इंडिया सिंस 1971 मार्क लीप्स एंड बाउंड्स ऑफ इंक्रीज इन नंबर, जो दो तीन में से क्राइटेरिया सेटिस्फाई कर रहे हैं. मतलब मेरे पास इतने सेटलमेंट्स हैं जो डेमोग्राफिकली और इकोनॉमिकली तो अर्बन कहे जा सकते हैं, लेकिन अभी भी वो ग्राम पंचायत के अंदर है. समझ में आ रहा है? ग्राम पंचायत अपने आप तो बड़ी होकर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन नहीं बन पाएगी ना, उसको तो रीक्लासिफाई करना पड़ेगा. हैंड रेस करो. स्पॉन्टेनियस थोड़ी है कि ग्राम सभा अपने आप ग्रो करके म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बन जाएगी, उसको तो आपको इंड्यूस करना पड़ेगा. बट डेमोग्राफिक और इकोनॉमिक क्राइटेरिया स्पॉन्टेनियस नेचर पर है. तो आपने तीन फोल्ड क्राइटेरिया बताया फॉर अ प्लेस टू बी डेजिग्नेटेड एज अर्बन, दो आप उसमें से सेटिस्फाई कर रहे हैं, माने मेजोरिटी कर रहे हैं. तो आप मजोरिटी टाउन किस पर ले जा रहे हो? ध्यान से देखना, बबल में डाल रहे हैं. सेंसस टाउन्स आर दोज टाउन्स विच सैटिस्फाइज टू स्पॉन्टेनियस कैरेक्टरिस्टिक्स एंड स्टेटरी टाउन्स दैट सैटिस्फाई ऑल क्राइटेरिया. आपको डिफरेंस समझ में आ गया? 1971 सेंसस से सबसे ज्यादा कौन से टाउन्स का नंबर बढ़ा है? सेंसस टाउन्स का. सेंसस टाउन्स का नंबर क्यों बढ़ा है? क्योंकि ये स्पॉन्टेनियस है इन इट्स नेचर. तो जब आप अर्बन प्लेसेस काउंट करते हैं, हाउ मेनी अर्बन प्लेसेस आर देयर इन इंडिया, अभी आपको दोबारा से टेबल पर ले जा रहे हैं, थोड़ा ध्यान से सुनना और समझने की कोशिश करना. अगर हम 2001 से 2011 सेंसस के बीच में देखें, तो 2001 में मेरे पास अप्रोक्सीमेट, अभी टेबल पर एब्सोल्यूट फिगर दिखा रहे हैं आपको, लेकिन हम राउंड ऑफ कर रहे हैं. 2001 सेंसस में अप्रोक्सीमेट 5000 अर्बन प्लेसेस थे, जो बढ़कर 2011 में 8000 हो गए. राउंडेड ऑफ फिगर बता रहे हैं. 10 साल में आपने 3000 नए अर्बन प्लेसेस जोड़े हैं. 10 साल में 3000 नए अर्बन प्लेसेस जुड़े हैं. और ये 3 अर्बन प्लेसेस ने कितना अर्बनाइजेशन लेवल बढ़ाया है? 29% था अर्बनाइजेशन लेवल 2001 में, और 2011 में आकर ये 31% हुआ. मतलब 31% ऑफ टोटल पॉपुलेशन इज लिविंग इन अर्बन एरिया. खाली 2% का इंक्रीज, और नंबर कितने बढ़े? 3000. इस नंबर को देखो तो एक्सपोनेंशियल अर्बनाइजेशन, और इस नंबर को देखो तो अर्बनाइजेशन का तो लेवल ही बहुत लो है. कंट्राडिक्शन समझ में आया? एक पॉइंट पर कहते हो इंडिया हैज एक्सपीरियंस्ड एक्सपोनेंशियल अर्बनाइजेशन, और दूसरी तरफ क्या कर रहे हो? खाली 2% का अर्बनाइजेशन बढ़ाए, 29% से 31%. तो ऐसा क्यों हुआ? एक मिनट के लिए स्क्रीन स्टॉप कर रहे हैं, ध्यान से सुनना क्लास. जब आप अर्बन प्लेसेस काउंट करोगे तो आप सेंसस टाउन्स काउंट करोगे? यस नो. व्हेन यू आर काउंटिंग अर्बन प्लेसेस, सो यू विल बी काउंटिंग सेंसस टाउन्स. व्हाई?
बिकॉज दे आर सेटिस्फाइंग टू आउट ऑफ थ्री क्राइटेरिया, तो मेजोरिटी तो सॉल्व कर रहे हैं। तो आपने जब अर्बन प्लेसेस काउंट करना शुरू किया तो आपने काउंट किया सेंसस टाउन्स को, लेकिन जब आप अर्बनाइजेशन लेवल्स कैलकुलेट करेंगे, विल यू बी काउंटिंग पॉपुलेशन दैट फॉल्स इन द एडमिनिस्ट्रेटिव ज्यूरिसडिक्शन ऑफ ग्राम पंचायत, बताओ यस नो बताना है जल्दी। व्हेन यू आर कैलकुलेटिंग अर्बनाइजेशन, क्या आप कैलकुलेट करोगे पॉपुलेशन को जो कि ग्राम पंचायत में रह रहा है? यस नो व्हाई एंड जल्दी, नो यू विल नॉट। आपको समझ में आ गया? अर्बनाइजेशन लेवल बढ़ी सिर्फ 2% और अर्बन प्लेसेस कितने बढ़ गए? 3,000। ये है प्रॉब्लम ऑफ इंडियन अर्बनाइजेशन का डेटा। अब जरा उस टेबल को ध्यान से देखो, बहुत आराम से समझ में आएगा। उसके बाद दोबारा से स्क्रीन शेयर रोकेंगे और एक और चीज आपको समझाएंगे। आई एम ओपनिंग अप दैट टेबल नाउ एंड देन आई विल कम बैक टू दिस बोर्ड अगेन। टेबल को दोबारा से ओपन कर दिया है। लेट प्लेसेस दैट हैव मार्क्ड अप इट्स इंक्रीज, देखें यहां पर स्टेट्यूटरी टाउन का आप इंक्रीज देखें, 3,700 से 4,000, कितना बड़ा, मिनिमल। और सेंसस टाउन का नंबर देखना बच्चों, 90% प्लस इंक्रीज 10 साल में कौन से टाउन्स का हुआ है? सेंसस टाउन्स का। हैंड रेज कर दो, आप लोगों को बात समझ में आ गई है? ये प्रॉब्लम है इंडिया के अर्बनाइजेशन डेटा की, और इस प्रॉब्लम को आपने अपने दिमाग में रखना है। तो सेंसस टाउन्स बढ़े पर अर्बनाइजेशन लेवल तो बढ़ेगा नहीं, तो नंबर बढ़ रहे हैं पर अर्बनाइजेशन लेवल्स नहीं बढ़ रहा। ये क्लियर हो गया? तो देयर आर टू टाइप्स ऑफ टाउन्स व्हिच आर रिकॉग्नाइज्ड इन सेंसस, आई हैव अंडरस्टूड देयर कैरेक्टरिस्टिक्स। एक कॉन्फिडेंट गो अहेड दीजिए। अब हमें समझना है अर्बन अग्लोमरेशन और आउटग्रोथ, क्योंकि जैसे हम अर्बन अग्लोमरेशन की बात करते हैं ना, हम क्या बोलते हैं, टॉप 6 अर्बन अग्लोमरेशन अकाउंट्स फॉर 21% ऑफ टोटल अर्बन पॉपुलेशन। अर्बन अग्लोमरेशन तो एक ऐसा एक्सप्रेशन है जिसको आप अपने रेडार से हटा ही नहीं सकते, और अर्बन अग्लोमरेशन लेते हैं तो उसके साथ आउटग्रोथ भी आता है। तो दो जो अलग अर्बन यूनिट्स हैं जो सेंसस रिकॉग्नाइज करता है उसको अर्बन अग्लोमरेशन बोलते हैं। अब अर्बन अग्लोमरेशन और आउटग्रोथ का क्या मतलब है? आउटग्रोथ का मतलब यहां पर लिख देते हैं वायबल अर्बन यूनिट्स, टेक्निकल तो यही हो गया। और अगर इसको बिल्कुल लोकल लैंग्वेज में करें तो इसको आप बोलते हैं ना कस्बा, हैमलेट्स, कस्बा बोलते हैं ना, जो टाउन से थोड़ा लोअर हायरार्की हो गया, माने इट इज इवॉल्विंग अर्बन लैंड यूज। आपको डुप्लेक्सेस दिखाई दे रहे हैं, सीमेंटेड कंस्ट्रक्ट है, डिश एंटीना है, शॉप्स ज्यादा दिखते हैं, एग्रीकल्चरल लैंड यूज कम दिखता है, उनको बोलते हैं आउटग्रोथ्स। समझ में आया? अब अर्बन अग्लोमरेशन क्या है उसको ध्यान से सुनेंगे। 6 टॉप अर्बन अग्लोमरेशन आज की डेट में है ग्रेटर मुंबई, टॉप 6 अर्बन अग्लोमरेशन। 2001 में कोलकाता सेकेंड रैंक पर था, दिल्ली सरपास कर गया, और दिल्ली अब प्रोजेक्टेड है टू सरपास ग्रेटर मुंबई ऑल्सो। सो दीज आर द टॉप 6 अर्बन अग्लोमरेशन। सो वॉट इज अर्बन अग्लोमरेशन? अर्बन अग्लोमरेशन को जज करना है विद मल्टीपल डेफिनेशन। अब ये मल्टीपल डेफिनेशन को जज करने के लिए हम जा रहे हैं वापस बोर्ड पर। सो आई टेक अर्बन अग्लोमरेशन एंड टॉक अबाउट इट एज अर्बन अग्लोमरेशन। इसमें कौन कौन से आते हैं? एक होता है मेट्रोपोलिटन रीजन, दूसरा होता है कॉनर्वेशन, ये सब सेंसस में डिफाइंड एक्सप्रेशन है और आपको पता होना चाहिए, और तीसरा होता है रूरल अर्बन फ्रिंज। अब इनको समझना कैसे, ध्यान से देखना। रूरल आया तो यहां पर आ गया आउटग्रोथ्स, आउटग्रोथ ये रहा। अब इसको समझेंगे कैसे, ध्यान से देखना। अगर एक मेगा सिटी है और ये लगातार अपना एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ा रही है, और इसके इन्फ्लुएंस में आप जोड़ रहे हो छोटे छोटे टाउन्स को, दिल्ली और गुरुग्राम कॉनर्वेशन बने, रूरल अर्बन फ्रिंज विच इज बिटवीन अ टाउन एंड अ विलेज। और इसको कैसे इमेजिन करो, आप लगातार रूरल अर्बन माइग्रेशन करते हैं, आपने अर्बन प्लेस को इमेजिन कर लिया एज अ पॉन्ड। अगर लगातार रूरल अर्बन माइग्रेशन होगा या पॉन्ड में पेबल को थ्रो इन करोगे तो क्या रिपल्स बाहर नहीं जाएंगे? हैंड रेस करो। एनसीटी और एनसीआर के बीच में डिफरेंस पता है ना, नेशनल कैपिटल टेरिटरी इज अ पॉलिटिकल यूनिट, मिस्टर अरविंद केजरीवाल इज चीफ मिनिस्टर ऑफ इट, एंड एनसीआर इनकॉर्पोरेट द डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ नेबरिंग स्टेट्स ऑफ उत्तर प्रदेश, राजस्थान एंड हरियाणा। एनसीआर क्या है? अर्बन स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है।
आर यू गेटिंग इट क्लास? एंड एनसीआर एक्चुअली कॉम्बिनेशन है, वो मेट्रोपॉलिटन रीजन भी है, वो कॉनर्वेशन भी है, वो रूरल अर्बन फ्रिंज भी है, रियलिटी में कुछ भी हो सकता है, टेक्निकली आपको अलग अलग समझना है। कॉनर्वेशन कब बोलते हैं? जब दोनों सेम रैंकिंग हो। मेट्रोपॉलिटन रीजन कब बोलते हैं? जब एक मेगा सिटी हो और छोटा टाउन हो। और रूरल अर्बन फ्रिंज कब बोलते हैं? जब अर्बन एरिया के पल्सेशन इफेक्ट में रूरल एरिया आ जाए। हैंड रेस कर दीजिए। आपको आउटग्रोथ भी समझा दिया, अर्बन अग्लोमरेशन भी समझा दिया, और अर्बन अग्लोमरेशन के कैटेगरीज भी समझा दिए। ये है आपका इंडियन सेंसस डेफिनेशन ऑफ अर्बन प्लेस। इसके चेंज करने की डिमांड हमारे पास 2011 के सेंसस से पहले आई थी, लेकिन हमने चेंज नहीं किया। 2021 में शायद चेंज हो जाए, यू कैन कीप एन आई ऑन। दिस इज सेंसस डेफिनेशन ऑफ अर्बन प्लेस। इस अर्बन प्लेस के सेंसस डेफिनेशन से हमने क्या डिमार्केट करा? अर्बनाइजेशन लेवल्स इन इंडिया इज वेरी लो, बट अर्बन ग्रोथ इज एक्सपोनेंशियल। And what is the reason of urban growth? It's population. And what is the reason of growth of population? It is unabated influx of people. Urban areas में लगातार, आपने जब COVID first lockdown हुआ तो आपने देखा कैसा distress back migration था, क्या population है, working population जो concentrate करती है urban areas में। तो वही सारा town problem का reason है। और जब town problem की बात करेंगे तो town planning आएगा। Ministry of Housing and Urban Affairs. Ministry of Housing and Urban Affairs since 2015 have mobilized town planning strategy in the flagship approach involving three factors or three programs. ठीक है, सबके बारे में वन बाय वन डिमार्केट करते हैं। जो सबसे पहला प्रोग्राम हमारा है उसको हम ले रहे हैं हृदय, दूसरा हमारा रहेगा अमृत, और तीसरा हमारा रहेगा स्मार्ट सिटी। व्हेन आई टॉक अबाउट हृदय, अमृत एंड स्मार्ट सिटीज, दे आर हैविंग डिफरेंट ओरिएंटेशन। टाउन प्लानिंग के ये आपके इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स हैं जिनके बारे में क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है। एंड व्हेन आई टेक रेफरेंस ऑफ हृदय, इट इज बेसिकली ए हेरिटेज सिटी जो शुरू किया गया था 1985 में, उसी का रीनेम्ड एंड रीवैम्प्ड वर्जन है। रीनेम्ड तो दिखाई दे रहा है, हिस्टोरिकल सिटीज डेवलपमेंट एंड ऑगमेंटेशन योजना किया गया था शुरू 1985 में। आज आप उसको हिस्टोरिकल सिटी डेवलपमेंट ना बोलकर हेरिटेज सिटीज डेवलपमेंट बोलते हो, ठीक है? तो हेरिटेज सिटीज डेवलपमेंट एंड ऑगमेंटेशन योजना रीनेम्ड तो पता चल गया, रीवैम्प्ड कैसे हुआ इसको जज करो। हिस्टोरिकल सिटीज में वी वर ओनली फोकसिंग ऑन मॉन्यूमेंट्स, मॉन्यूमेंट्स प्रोटेक्शन, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को सपोर्ट करना, मोबिलाइजेशन ऑफ टूरिज्म, प्रिजर्वेशन, ये सारी चीजों के बारे में बात हुई थी। मतलब 1985 में जब हमने हिस्टोरिकल सिटीज डेवलपमेंट शुरू किया, आर प्राइम फोकस वॉज टू एंश्योर दैट ऑल द मॉन्यूमेंट्स दैट वी आर हैविंग इन आर हिस्टोरिकल टाउन्स आर बीन प्रोटेक्टेड, आर बीन गिवन कंजर्वेशन, प्रिजर्वेशन, and helping archaeological survey of India in its attempt to preserve these heritage cities development में revamping कैसे हो गया? Monuments के अलावा and culture में आप सब चीजों को include कर दो, food culture, clothing culture, handloom, handicraft, आपको बात समझ में आ रही है? Anything that marks up its cultural domain. It can be, culture is all encompassing term. तो मेरा religious, spiritual value हो सकता है, मेरा कोई specific cuisine है, मेरा कोई specific fair festivity है, मेरा कोई specific handicraft है, कोई भी चीज। मानी heritage cities development is basically correlated to everything that is required to be preserved or mobilized. इसलिए revamped है। It is no longer oriented only towards monument. Hand raise कीजिएगा। So Hriday is renamed and revamped historical cities development. आज की डेट में आप सिर्फ monuments को नहीं लेकर चल रहे हो। और जैसे इसके बारे में बात करो, ये वाला एक मैप अपने दिमाग में रख लेना और मेरे ख्याल से बहुत आराम से आपको एक जजमेंट ऑफ द फैक्टर दे देगा, क्योंकि ये चीज आपको अपने पहले ध्यान से देखना है। Hriday implementation, we have implemented Hriday with 12 towns. तो कौन कौन से 12 towns है, नाम याद रहना चाहिए। So पहला है अमृतसर, दूसरा है मथुरा, तीसरा वाराणसी, माने उत्तर प्रदेश में दो टाउन आ गए।
का इंप्लीमेंटेशन 12 टाउन्स में है, 12 टाउन्स मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स के अंतर्गत आते हैं। कौन कौन से 12 टाउन है नाम याद होने चाहिए। पहला है अमृतसर, गोल्डन टेम्पल। अमृतसर इज नॉट जस्ट नोन फॉर गोल्डन टेम्पल, अमृतसर इज इंपॉर्टेंट व्हेन इट कम्स ऑन टू सर्टन नो से ट्रेडिशनल वीव्स, दुपट्टा, ट्रेडिशनल प्रोडक्शन, इट्स अ फुटवेयर विच कॉल्स जुती। सो यू हैव गॉट समथिंग विच इज रिलेटेड टू क्वाइट डोमेन। मथुरा वाराणसी उत्तर प्रदेश, अजमेर इन राजस्थान, दरगाह द्वारका, प्राइम मिनिस्टर हैव टेकन द होली डिप देयर वेरी रिसेंटली। गया बिहार वेरी इंपॉर्टेंट विद बुद्धिज्म। पूरी ओडिशा यू हैव गॉट सन टेम्पल देयर। अमरावती, इसको जरा ध्यान से देखना इसलिए मैं आप पर दिखा रहे हैं, ये अमरावती महाराष्ट्र का नहीं है, आंध्र प्रदेश का जो न्यू सिटी बीइंग डेवलप्ड है। अमरावती को जनरली स्टूडेंट्स कंफ्यूज आउट करते हैं। वारंगल इन तेलंगाना एंड बादामी इन कर्नाटका एंड टू अगेन इन तमिलनाडु, इट इज कंचीपुरम एंड वेलानकन्नी। 12 हृदय टाउन्स इन द कंट्री। आपने नाम लिख लिया है तो हमें जरा गो अहेड दें, हम एक और चीज आपको ऐड करवा देते हैं जो हमने रेड कलर से लिखा हुआ है। हृदय, जहां पर टाउन्स की नेम्स ले सकते हैं वो हमें ले लेना चाहिए, जहां नहीं ले सकते, व्हेन आई से अमृत इज इम्प्लाइड टू 500 अर्बन प्लेसेस, तो हम 500 थोड़ी याद करेंगे, 6 कर सकते हैं, 50 कर सकते हैं, बट यहां पर वी कैन। सो आई एम वेटिंग फॉर योर गो अहेड। और इसी के साथ एक ऐड एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, वो एडिशनल इन्फॉर्मेशन बहुत आसानी से याद हो जाता है। हमने यहाँ लिखा हुआ है, आप बस इसको थोड़ा सा कंसंट्रेट करके नोटिस कर लो। इट्स पिलग्रिमेज रेजुवनेशन एंड स्पिरिचुअलिटी ऑगमेंटेशन ड्राइव प्रसाद, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का इनिशिएटिव है। प्रसाद टाउन्स भी है हमारे कंट्री में। एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, आसानी से याद होगा इसलिए साथ में बता रहे हैं। जो आपने 12 हृदय टाउन लिए हैं उसमें से दो को डिलीट करो, बबल में डाल रखा है, डिलीट कर दो। बादामी को और वारंगल को डिलीट कर दो, और प्रसाद टाउन में 12 बनाने के लिए दो को ऐड कर दो। किसको ऐड करोगे? केदारनाथ इन उत्तराखंड एंड कामख्या इन असम नियर गुवाहाटी। जैसे ही आपने केदारनाथ और कामख्या को ऐड किया, ये बन गए प्रसाद टाउन। मतलब केदारनाथ कामख्या इज फॉर प्रसाद ओनली, बादामी एंड वारंगल इज फॉर हृदय ओनली, बाकी 10 टाउन दोनों कैटेगरी में सेम है, हैंड रेस कर दो। 12 नाम याद हो गए। प्रसाद टाउन्स आर अंडर मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, हृदय इज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स। वी आर लर्निंग टाउन प्लानिंग, तो हमारा फोकस हृदय पर है, पर जब हृदय पढ़ते हैं तो प्रसाद अपने आप हो जाता है, इसलिए प्रसाद को छोड़ते नहीं है। अगर हो गया है तो गो अहेड दीजिए, ठीक है। ये हुआ हमारा रिवैम्प रीनेम्ड हिस्टोरिकल सिटीज डेवलपमेंट एंड ऑगमेंटेशन योजना। अब इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो हम लेंगे अपना अमृत। अमृत इज अगेन रीनेम्ड एंड रिवैम्प्ड प्रोग्राम। सो अमृत को फोकल पॉइंट पर ले आते हैं, स्मार्ट सिटीज को यहां से रिमूव कर देते हैं, बाद में भी हम इसके बारे में बात करेंगे। सो व्हेन आई टॉक अबाउट अमृत, अमृत बेसिकली स्टैंड्स फॉर, तो अमृत की शुरुआत तो 2015 से हुई है, वी ऑल आर अवेयर ऑफ इट। बट व्हेन आई टेक अमृत इन टू कंसिडरेशन, आई नीड टू अंडरस्टैंड दैट इट इज ऑल्सो रीनेम्ड जवाहरलाल नेहरू नेशनल अर्बन रिन्यूअल मिशन। इसकी शुरुआत 2005 में हुई थी, ये रीनेम्ड है और डेफिनेटली रीवैम्प्ड भी है। रीनेम्ड तो समझ में आ गया, रीवैम्पिंग के लिए बात करेंगे। रीवैम्पिंग में लाइक जवाहरलाल नेशनल अर्बन रिन्यूअल मिशन, अर्बन लोकल बॉडीज की अकाउंटेबिलिटी एंड जॉब परफेक्शन, माने सिटीजन सर्विसेज को ऑन डोर अवेल कराना, अकाउंटेबिलिटी इंक्रीज करना, तो लाइक नेशनल अर्बन रिन्यूअल मिशन दैट कंटिन्यूज। बट जब हम रीवैम्पिंग के बारे में बात करते हैं तो वी टेक सर्टन मोर डोमेन टू इट। अमृत इनकॉर्पोरेट मल्टीपल अदर एस्पेक्ट्स दैट जस्टिफाइज इट टू बी अ रिवैम्प्ड वर्जन। पहला, ये प्रोजेक्ट बेस्ड अप्रोच है जिसमें आप एक स्पेसिफिक प्रोजेक्ट को लेकर बात करते हो। दूसरा, इट गिव्स प्रायोरिटी टू क्लास वन अर्बन प्लेसेस। क्लास वन अर्बन प्लेसेस अप्रोक्सीमेटली अकाउंट फॉर 500 आउट ऑफ 8000 एंड दैट इज नियर 70% ऑफ अर्बन पॉपुलेशन। ये अपने दिमाग में मिथ मत डालना कि क्लास वन के अलावा दूसरे क्लासेस को आप अमृत में नहीं लेते हो, लेकिन अमृत टेक्स प्रायोरिटी ऑफ क्लास वन अर्बन प्लेसेस। क्लास वन अर्बन प्लेसेस का
पॉपुलेशन 1 लाख एंड माइंड इट इसी 1 लाख प्लस में 6 अर्बन अग्लोमरेशन आती हैं जिनकी पॉपुलेशन आप 5 मिलियन प्लस लेकर चल सकते हो। ग्रेटर मुंबई का पॉपुलेशन 18 मिलियन है, सो अर्बन अग्लोमरेशन इसी में ही आता है जिसको आप मिलियन प्लस टाउन्स में काउंट करते। सो इंडिया जैसे कंट्री के लिए 1 लाख पॉपुलेशन बहुत कम है, बोलने की बार बार जरूरत नहीं। क्लास वन को आपने प्रायोरिटी दी है, प्रोजेक्ट बेस्ड अप्रोच है। इस प्रोजेक्ट बेस्ड अप्रोच में आप बेसिकली क्या करते हो, आप मोबालाइज कर रहे हैं स्टेट, मतलब इट इज कंसर्न्ड स्टेट गवर्नमेंट जो डिसाइड करेगी कि उसको कौन से प्रोजेक्ट को, प्रोजेक्ट कुछ भी हो सकता है, मोनोरेल हो सकता है, मेट्रो हो सकता है, रिक्रिएशन सर्विस हो सकता है, कमर्शियल स्पेस डेवलपमेंट हो सकता है, ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई हो सकता है, स्लम्स डेवलपमेंट हो सकता है। आर यू अंडरस्टैंडिंग क्लास? कोई भी एक प्रोजेक्ट जो स्टेट गवर्नमेंट अपने लेवल पर अपने अर्बन एरिया को मोबालाइज करना चाहती है, तो स्टेट एनुअल एक्शन प्लान के तौर पर इसको इंप्लीमेंट करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और दूसरा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 11 है उसके जितने भी प्रोविजंस हम अप्लाई करते हैं, क्या क्या अप्लाई करते हैं, सेफ, इंक्लूसिव, रेजिलिएंट एंड सस्टेनेबल। इंडिया रैटिफाइज सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स विच आर कॉल्ड ग्लोबल गोल्स। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 11 टॉक्स अबाउट सस्टेनेबल, सेफ, रेजिलिएंट, इंक्लूसिव, वाइब्रेंट ग्रोथ ऑफ अर्बन एरियाज। तो अमृत is what is ratifying Indian compliance to Sustainable Development Goal 11? Hand raise कर दो। Priority class 1 के साथ है, बाकी सारे class categories में apply करते हो आप इसको, लेकिन class 1 is priority। Why? 70% urban population को आप plan कर लेंगे, so you are giving priority to it। Project based है, प्रोजेक्ट कुछ भी हो सकता है, सिटीजन सर्विसेज हो सकता है, एयर पोल्यूशन अबेटमेंट हो सकता है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो सकता है, ट्रांजिट कॉरिडोर्स हो सकता है, कमर्शियल स्पेस, कोई भी प्रोजेक्ट जो स्टेट डिसाइड करती है एज एनुअल प्लान मोबिलाइजेशन। ये दो प्रोग्राम्स हैं जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्रोग्राम्स थे जिनको आपने रीनेम और रीवैम्प किया है। अगर आप हमें गो अहेड दोगे तो हम आगे बढ़ेंगे। और टाउन प्लानिंग का जो फाइनल ब्लॉक आता है, दैट इज लेट अस प्लेस इट हियर, दैट स्टैंड्स फॉर, जैसे ही ऐसे पढ़ा स्मार्ट सिटीज को क्या समझ में आ गया कि स्मार्ट सिटीज अनलाइक अमृत इज एरिया बेस्ड अप्रोच। आप इसका होल सम डेवलपमेंट करना चाह रहे, प्रोजेक्ट बेस्ड नहीं है। आप मोबिलिटी भी ले रहे हो, अफोर्डेबिलिटी भी ले रहे हो, रिन्यूएबल्स भी ले रहे हो, टेक्नोलॉजी भी ले रहे हो, इट्स एरिया बेस्ड होलसम डेवलपमेंट। और इस एरिया बेस्ड अप्रोच के बनते हैं 4 एस्पेक्ट और 6 कॉम्पोनेंट। एकदम ऐसा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन बन सकता है, ऑफकोर्स 2015 के बाद से इसको तो स्पेशल पर्पज व्हीकल के तौर पर मोबालाइज किया गया था। टारगेट तो ये था कि 2015 से 20 के बीच में वी आर डेवलपिंग 100 स्मार्ट सिटीज, तो हम वो वाला स्किप करते हैं जो चीज हम अटेन नहीं कर पाए। बट व्हेन आई टेक रेफरेंस ऑफ एरिया बेस, इट्स अ ब्रेन चाइल्ड ऑफ एनडीए 1। 2015 से पहले स्मार्ट सिटीज नाम का कोई भी टाउन डेवलपमेंट प्रोग्राम नहीं था। 4 एस्पेक्ट्स की अगर आप बात करो, और इस पर क्वेश्चन आराम से बना जा सकता है, तो इट इज अबाउट रेट्रोफिटिंग, टर्म्स बहुत क्लियरली याद होने चाहिए, रीडेवलपमेंट, ग्रीन फील्ड डेवलपमेंट एंड पैन सिटी डेवलप। ये 4 एस्पेक्ट है इसके। रेट्रोफिटिंग का मतलब होता है रीवैम्पिंग, जिसको रेनोवेशन भी बोलते हैं। रीडेवलपमेंट का मतलब होता है रिप्लेस, मतलब कोई भी डिप्लीटेड या आज की डेट पे अनयूटिलाइजेबल कंस्ट्रक्टर्स को तोड़ो और दोबारा से बनाओ। रेट्रोफिटिंग का मतलब है फेस लिफ्ट करो, समझ में आ रहा है कि नहीं? रीवैम्पिंग इज फेस लिफ्टिंग, और रिप्लेसमेंट माने जो कुछ डिप्लीटेड है। आप कई बार सुनते हैं मॉनसूनल टाइम्स में, ओल्डर मुंबई में, ओल्डर कोलकाता में, ओल्डर दिल्ली में, बारिश की वजह से 100 साल पुरानी बिल्डिंग गिर गई। आपको पता है कि कुछ कोठीज हवेलीज ऐसी हैं जिनको आपको प्रिजर्व करना है, बट देर आर सम विच आर ऑलमोस्ट एट द वर्ज ऑफ कोलैप्सिंग, तो उनको रिप्लेस करना वो रीडेवलपमेंट है। ग्रीन फील्ड इज वेकेंट लैंड को यूटिलाइज करना, वेकेंट लैंड जो सिटी के अंदर है या स्फेयर ऑफ इन्फ्लुएंस के अंदर है। और पैन सिटी का मतलब है एक कोऑर्डिनेटेड डेवलपमेंट लेना, कोऑर्डिनेटेड डेवलपमेंट विद ऑल स्टेक होल्डर। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है, जल बोर्ड है,
वेस्ट मैनेजमेंट सेक्टर है, वो सब मिलकर एक कोऑर्डिनेटेड परव्यू में काम करें ताकि टाइम बाउंड मैनर में हम इसको अवेल कर पाए। ये होता है चार एस्पेक्ट ऑफ स्मार्ट सिटीज। स्मार्टनेस इज नॉट अबाउट फ्री वाईफाई, स्मार्टनेस इज अबाउट सस्टेनेबल मोबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी ऑफ रिन्यूएबल्स टेक्नोलॉजी। हैंड रेज करेंगे फिर छह कंपोनेंट बता रहे हैं। छह कंपोनेंट इज को रिलेटेड विद स्मार्ट सिटी इज अ डायमेंशन दैट इंक्लूड्स मल्टीपल एस्पेक्ट। एक इमेज दिखा रहे हैं, बहुत आराम से दिमाग में स्टिक करेगा। व्हेन आई टॉक अबाउट स्मार्ट सिटीज इन टर्म्स ऑफ इट्स सिक्स कंपोनेंट, इट गोज दिस वे एंड हेयर वी गो विद दैट। बहुत ध्यान से देख लो, इट्स स्मार्ट मोबिलिटी, इट्स स्मार्ट पीपल, इट्स स्मार्ट लिविंग, इट्स स्मार्ट इकोनॉमी, इट्स स्मार्ट गवर्नमेंट एंड इट्स स्मार्ट एनवायरमेंट। ये छह कॉम्पोनेंट्स हैं स्मार्ट सिटीज की। इन्हीं कॉम्पोनेंट्स को मोबिलाइज करने के लिए हम चार एस्पेक्ट्स को अपने रेडार पर लेकर चलते। आई एम होल्डिंग इट सो दैट यू कैन इजिली कॉपी इट डाउन एंड यू गिव मी गो अहेड। स्मार्ट एनवायरमेंट में जो ग्रीन बिल्डिंग है दैट गोज विद, प्लीज रिकॉल नेशनल मिशन ऑन सस्टेनेबल हैबिटेट NAPCC। याद आ रहा है, ग्रे बताया था, ग्रीन रेटिंग फॉर इंटीग्रेटेड हाउसिंग असेसमेंट। हैंड रेस करो, ग्रीन बिल्डिंग, ग्रीन एनर्जी, ग्रीन अर्बन प्लानिंग। आप जब स्मार्ट पीपल की बात कर रहे हो तो आप इंक्लूसिव सोसाइटी की बात कर रहे हो, जब आप स्मार्ट लिविंग की बात कर रहे हो तो आप हैप्पी एनवायरमेंट, सेफ एनवायरमेंट की बात कर रहे हो। दीज आर दी सिक्स कॉम्पोनेंट ऑफ स्मार्ट सिटीज। ICT, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी फॉर ई गवर्नेंस, दैट इज स्मार्ट गवर्नमेंट। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू ट्रांसपेरेंसी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन द प्रेजेंट वर्ल्ड। आपने इसको जैसे ही लिख लिया आप हमें गो अहेड दे देंगे। अक्षय, दीज ऑल आर यूनियन गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम, इट्स इम्प्लीमेंटेशन दैट इन्वॉल्व्स पार्टिसिपेशन ऑफ स्टेट गवर्नमेंट्स। तभी हमने कहा ना इन फंक्शनिंग डोमेन ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन। टाउन प्लानिंग इन इंडिया इनकॉर्पोरेट हृदय अमृत एंड स्मार्ट सिटीज। अमृत इज प्रोजेक्ट बेस्ड अप्रोच, स्मार्ट सिटीज एरिया बेस्ड अप्रोच, एंड हृदय is basically to preserve any historical legacy that we are having. It's not just about monuments, it's culture, it's everything that, because most of our cities have got historical legacy. I think this is done. Straightforward statement-based questions aram se puche ja sakte hain. Aur kya hota hai ki hum jab focal point par rehte na ki government policy ke bare mein question hai, to hum koshish karte rehte hain ki bhai naye se naye cheezon ko add kare. पर नई चीजों को ऐड करने के लिए जब तक बैकग्राउंड क्लियर नहीं होगा तब तक वो नई चीजें ऐड नहीं होती, वो सिर्फ आपके लिए बर्डन क्रिएट करती है। तो ये हुआ आपका टाउन प्लानिंग। अब मुझे दूसरा सेगमेंट में ले जाना, रूरल। तो याद करना कि 31% ऑफ टोटल पॉपुलेशन इज लिविंग इन अर्बन एरिया। तो अभी तक जो आपने बात करी वो 31 places की बात करी है, 31% ऑफ पॉपुलेशन की बात करी। अब आप 69% पॉपुलेशन की बात कर रहे हो।